तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ मैं अपने खेत पे। आप देख रहे हो मैंने थैली पहन रखी है। क्यों पहन रखी है? इसलिए पहन रखी है क्योंकि बारिश आ रही है। नहीं पहनूंगा तो बाल पहले से मैं थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो रही है, लेकिन खेत पे आना भी ज़रूरी है कि मम्मी की भी तबीयत ख़राब हो रही है इसलिए। तो मैं क्या कि परसों के दिन थोड़ा गिला हो गया था बारिश में, तो फिर उसके हिसाब से मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई। और अभी भी मैं थोड़ा सा बुखार आने जैसा लग रहा है, लेकिन खेत का काम करना भी ज़रूरी है। खेत का काम करूँगा तो सही हो जाऊँगा, इसलिए मैंने थैली पहनी है। और ये देख रहे हो मिर्ची के थैले पड़े हैं, तो मैं इनको घर पे लेके जाऊंगा। ये मिर्ची लग रही है। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री राम, हर हर महादेव।